अगर लोगों को ये बात पता होती कि ये ट्रैक्टर 1,25,00,000 का है तो कब का चोरी हो चुका होता। ये क्या बकवास कर रहे हो। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। ऐसा है कि जलंधर पंजाब में ये ट्रैक्टर सालों से धूल में पड़ा हुआ था। ट्रैक्टर का मॉडल था लॉन्च बुलडॉग HL12, 1921 में जर्मनी में बना हुआ, लगभग 105 साल पुराना। इस ट्रैक्टर की पूरी दुनिया में बहुत ही कम पीस बचे और ये हमारे इंडिया में तो पहला पीस था। इसका किसी ने वीडियो बना के सोशल मीडिया पे डाल दिया और वो ट्रेंडिंग में चला गया और अमेरिकी एंटीक कलेक्टर की नजर उस पर पड़ी और उन्होंने इसे 1,25,00,000 में खरीद लिया है और अभी ट्रैक्टर कैलिफोर्निया के म्यूजियम में जा रहा है।